हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल यूपी वाला ट्रक गेमिंग में। तो चलिए आज हम एक नए सफ़र पे निकले हैं और देखते हैं आज हमारी वीडियो कौन सी होने वाली है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूँ वो है मेरी यादव एंटरप्राइजेस के नाम से। तो चलिए मैं गेम को स्टार्ट कर रहा हूँ और देखिए भाई आ गया हमारा नया चमचमाता हुआ ट्रक। अभी मैं इसको करता हूँ स्टार्ट। तो देखिए वो यहाँ पे स्टार्ट बटन है। Let's get started. Drive safe. Turn right. Turn right. Continue straight. Turn right. इंटीरियर में ले जाऊंगा। पहले मैं टोल नाका पार कर लेता हूँ। टोल पे आपका 25 रुपये पेमेंट करना रहता है। उसके बाद आपको परमिशन दिया जाता है आगे में। तो कभी भी अगर आप टोल नाके पर जाते हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बीच वाला ही टोल आपकी जो खाली यहाँ से
अच्छा रहेगा, बट सफिशिएंट फ्यूल है, हम वहाँ तक पहुँच जाएंगे। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपको एक हाइड्रा चलता हुआ देखेगा, यहाँ पे थोड़ा मोड़ लीजिएगा, क्योंकि एक्सीडेंट होने का चांस बहुत है। इसमें क्या होगा, अगर एक्सीडेंट होगा आपको फाइन भरना पड़ेगा। फाइन कहाँ कटता है मैं आपको बताता हूँ। ये डोल निकलने के बाद हमारे पास 3 लेन की रोड आ जाएगी। तो जैसे कोई ढलान वाला मिलेगा तो आपको देखना है कि आपकी गाड़ी का स्पीड बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी आप आगे देख रहे हैं कि रेड कलर का कुछ दिख रहा है इस रोड पर, तो मतलब यहाँ से हम लोग जा नहीं सकते हैं, यानी हमको आगे से मुड़ जाना है। मैं क्या करूँगा, अपनी गाड़ी की स्पीड कर देता हूँ ऊपर, और मैं आपको 45 Exit right. Turn left. Continue straight. Turn right. देखिए दोस्तों, आगे फॉग आ गया है हिल एरिया में, तो आपको क्या करना पड़ता है कि I'm not driving fast, just flying low.
देखो दोस्तों, इसमें क्या है, अगर आप सीधा ट्रक रखते हैं, ठीक है, फ्रंट डिलीवरी करते हैं, तो आपको 1,000 रुपये एक्स्ट्रा मिलेगा। और आप बैक मतलब रिवर्स करके अगर लगाते हैं तो आपको 2,500 रुपये का फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर आप स्किप करते हो तो आपको कोई पैसा नहीं मिलने वाला है। तो मैं क्या करूँगा, मैं बैकवर्ड से डालूँगा, ठीक है। तो चलिए मैं गाड़ी को अब पार्क करता हूँ। वो कैसे करता हूँ मैं आपको सिखा देता हूँ।